कुछ लखनऊ का फ्लेवर तापसी ने अभी तक लिया? मैं लखनऊ में लगता है दिल्ली से ज़्यादा जा रही हूँ आजकल। जी पिछले हफ्ते भी आप थी जी यहीं। बिल्कुल। और उस दिन मैंने ब्रेकफास्ट से लेके डिनर तक मतलब मेन्यू में जितने भी प्रकार के मटन के डिशेस थे सब खा लिए थे। तो बट लखनऊ आना मेरा होता है मैं और किसी भी जगह, क्योंकि मैं नॉन वेजिटेरियन हूँ, तो किसी भी जगह मैं मटन नहीं खाती हूँ और सिवाय लखनऊ के।